हम कुछ भी नहीं कर सकते आप जो करना है ये पब्लिक को करना है धन्यवाद नहीं चल चाहिए तुम्हारा करो तो फिर... भोकरदन नगर परिषद कार्यालय समोर आम आदमी पार्टीने कचरा आणून टाकलेला आहे हे पहा लाईव्ह व्हिडिओ आपण जाणून घेऊया तुम्ही भोकरदन नगर परिषद कार्यालयासमोर कचरा आणून टाकलेला आहे तुमचे काय मागणी आहे आमची मागणी शहर स्वच्छ व्हावं शहराला पूर्ण नगर परिषदची जी नेमणूक केलेली आहे जन जनतेला पूर्ण सेवा उपलब्ध व्हावा हा आहे शहरामध्ये पाणी वेळेवर मिळावं आम्ही बरेच आतापर्यंत पत्रव्यवहार केले ओपन स्पेस बद्दल केले जिथं जिथं अतिक्रमण होत असेल त्याबद्दल केले हे नगर परिषद कुठल्याही पर बाऱ्यामध्ये दखल घ्यायला तयार नाही आहे आणि हे नगर हे मुख्य अधिकारी डबल बदलून आलेले यांना घरगुलचा विषय असो कुठलाही यांना नगर परिषद मध्ये तिसतीस हजार रुपये घेतात आणि ते हे करतात तर त्यामुळे हे कुठलाही आमचं हे मागणी मान्य करत नाही तर हे आम जनतेचे

अधिकारी बराबर बाहर आते हैं और इसमें उनका एक भी पर्सनल एजेंट नहीं है ये पूरे पब्लिक के एजेंट है ये पूरे है। लोग पब्लिक के काम करते हैं इसलिए अधिकारी को बाहर आने से पब्लिक के सामने जवाब देने से ये बोलना है कि गोपालगंज शहर में बहुत से ओपन पेसेज है इस पर बड़े बड़े लोगों ने माजी नगर सेवको ने माजी नगर अध्यक्षों ने उस पर कब्जा करके बैठे हुए हैं और वो धर से बोलते हैं कि इसकी हमारे पास तिर है वो लोगों को गुमराह करके तिर चालीस बता के और ओपन पेज को जो है तो बेच रहे हैं मैंने ये बात की आवाज मुख्य अधिकारी साहब के सामने उठाया था लेकिन अभी तक पत्र भी दिया था लेकिन आज तक भी उस पर मुख्य अधिकारी साहब ने कोई भी एक्शन नहीं लिया अभी हाल ही में, में, में मेरे घर के सामने का ओपन पेज दिख रहा था तो कुछ लोग वहाँ पर मटेरियल लेके आए थे लेकिन मैंने उनको तो देखा उनकी क्यों आए पूछा चौकाशी करा तो उन्होंने बोले भाई हमने ये ओपन पेज खरीद लिए बोले तो धन धागड़े लोग जो है जो राजकारी लोग है जो बड़े लोग है ये पूरे भोपाल शहर के ओपन पेज उनके कब्जे में है और वो धड़ले से ओपन पेज को बेच रहे तो मेरा ये बोलना है मुख्य अधिकारी साहब से कि भाई हमने तुमको पत्र दिया आम आदमी पार्टी के माध्यम से तो तुम इसके ऊपर एक्शन क्यों नहीं ले रहे क्या वजह है और वो जो लोग बोल रहे है हमने इसकी नगर पालिका की तिर चालीस बनाए हमारे पास इसके पेपर है तो कौन से आधार पे नगरपालिका ने इनको पेपर दिया तो इसका भी हमको माहिती दिया जाए कि भाई आपने जो है तो जो बच्चों के खेलने की जगह ओपन पे से कलेक्टर छोड़ने लगा था क्या तो इनको मंदिर मस्जिद कोई भी धार्मिक काम या बच्चों के खेलने के लिए ओपन पे रहते हैं फिर आपने जो है तो किस आधार पे इन लोगों को तिर बना के दिए हमको उसकी भी प्रतिक्रिया आपसे चाहिए हमने आपको बार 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 निवेदनों में बोला अर्जों में बोला बाहर से दूसरे लोगों से अर्ज कराए, लेकिन फिर भी आपने उसके ऊपर कोई एक्शन नहीं लिया तो मेरा इतना ही कहना है मुख्य अधिकारी साहब से कि भाई उसके बारे में भी आप थोड़ा ध्यान दे बच्चों का मसला है बच्चे कहाँ खेलेंगे भविष्य में

इथे कचरा आणून टाकण्यात आलेला आहे आपण हे लाईव्ह म्हणजे पाहतो इथे पोलीस कर्मचारीचेही बंदोबस्त करण्यात आलेला आहे जोपर्यंत मुख्याधिकारी हे बाहेर येऊन आमच्याशी चर्चा करत नाही तोपर्यंत आम्ही इथून नाही असा हट धरून आम आदमी पार्टीचे पदाधिकारी व कार्यकर्ते इथे उपस्थित आहे मोशी आज क्रांतिकारी दिन है क्रांति की शुरुआत हो जाने दो आप क्या होगा जेल जाएंगे ना फोन पब्लिक के लिए जेल जाने को तैयार है तुमको डर लग रहा है कि जेल जाने से खत्म बात जिसको डर लग रहा होगा वो घर चले जाओ नगर परिषद कार्यालयासमोर कचरा आणून टाकण्यात आलेला आहे आपण हे लाईव्ह व्हिडिओ आमच्या इंडियन न्यूज त्रेंशी पंधरा या चॅनलवर पाहत आहोत जर आत आपण आमचं यूट्यूब चॅनल सबस्क्राईब केलं नसेल तर लवकर हे चॅनल सबस्क्राईब करावं जोपर्यंत मुख्याधिकारी बाहेर येऊन दालनाच्या बाहेर येऊन आमच्याशी चर्चा करत नाही तोपर्यंत आम्ही इथून हटणार नाही असा हट्ट धरून आम आदमी पार्टीचे पदाधिकारी व कार्यकर्ते आहे विविध मागण्यासाठी आम आदमी पार्टीकडून नगर परिषद कार्यालय समोर कचरा आन टाक है अपन ये लाइव वीडियो आम इंडियन न्यूज त्रेन से पंद्रह या चैनल पहात आहो नगर परिषद के सामने कचरा डालना कम शर्म की बात नहीं है ये नगर परिषद के लिए बहुत शर्म की बात है ये पड़ा रहेगा अपन भी बैठे रहेंगे बहुत और ज्यादा शर्म की बात है इनकी बेशर्मी है तो हम भी बन जाते तो

मरकज मोहल्ला जिसको मल्ली भी बोलते हैं मल्ली बोलते हैं लेकिन एक्चुअल में उसका नाम कौन रिकॉर्ड मरकज मोहल्ला है वहाँ के अंदर मुख्य अधिकारी से यहाँ के बच्चों की डिमांड है कि वहाँ जाके देखो चलकर देखो चलकर हमारे मोहल्ले में आकर देखना उन्होंने पैदल भी नहीं चलता और तो सब मच्छर की घान है साफ सफाई नहीं कुछ नहीं क्या नहीं है मुख्य अधिकारी साहब ने आकर देखना हमारे मोहल्ले में क्या समस्या है क्या नहीं कचरे गाड़ी बंद थी तो महिला चालू करे दो दिन बाद नहीं आई गाड़ी दो ही दिन आई दो ही दिन नहीं कोई कोई नहीं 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 बस गाड़ी बात पानी निकलने की सोए है बनाया था नगर तो वो रोड चोरी होगा ऐसा है वहाँ के लोगों का आरोप है रोड चोरी होगा तो उसकी पुलिस स्टेशन में कम्प्लेन भी लिखाने वाले हैं वहाँ के लोग नगर परिषद के और के लोगों को कंप्लेन लिखाना है कि वो रोड चोरी होगा तो हमारा रोड ढूंढ के ला के दो ये पुलिस स्टेशन में यहाँ के लोगों ने पीछे भी मेरे को बोला था कि हम कम्प्लेन लिखाने वाले हैं में कि वो जो रोड चोरी हो गया वो हमारा रोड ढूंढ के दो गया का है मल्ली के अंदर जाके देखिए यानी भ्रष्टाचार ही भ्रष्टाचार है जिधर जनता बेजार है असे व्हिडिओ पाहण्यासाठी आमच्या युट्यूब चॅनल इंडिया न्यूज だか 따라... मै जो दिन दो नाले में बात टीचर साहब पानी की बोतल मरकर मोहे में और भोकरगंज के हर कोने में गान है और मेरा ये कहना है नगर पालिका के मुख्य अधिकारी से कि जल्द से जल्द वो जाके देखे क्या घान का है और जल्द से जल्द वो काम हो जाना चाहिए क्योंकि उसमें सब रह रहे मल्ली में भी आके देखो और ये जो रोडो का भी काम सही नहीं हुआ है रोड पे पूरे चिखर है और हमारे मस्जिद के सामने बहुत सामने ज्यादा चिकर है और हम जब घर से बाहर निकलते हैं तो पूरे भर के आ जाते हैं इधर तो काम पे जाते हैं तो पेट भी बोलता है क्या भर के आया है जरा तो आना था तो हम क्या करेंगे नल भी तो पंद्रह दिन बीस दिन के बाद आप छोड़े एक महीने के बाद अन्य नाने आने पानी का नाम चाहिए क्योंकि गांव के विकास के वास्ते सब लोग अच्छे रहते और हर मुख्य अधिकारी को हम सपोर्ट करेंगे गांव का कम विकास हवा तो और हम ईमानदारी से ये नाते खड़े और हमको नमाज भी जाना है नमाज को टाइम हो रहा आओ भाई नगर परिषद कार्यालय समोर आम आदमी पार्टी कडून कचरा आणून इथे देण्यात आलेला आहे आपण हे तो तो सुने असे व्हिडिओ पाहण्यासाठी आपली गी इतकी जे निकलते काम लिए सोचते है काम पल्ली मे निक निकलते कपडे गंदे हो जाते